Hello everyone. In this tutorial, I will discuss the next CPU scheduling algorithm, that is RR. RR stands for round robin scheduling algorithm. So I have already discussed in RR, we have a time quantum. Every process will access the CPU for a particular amount of time, and that particular amount of time is known as time quantum. So RR is cyclic in nature, so there is no starvation because every process will get the CPU once. Okay, so let's discuss, this is also preemptive in nature because har ek process ko for a particular amount of time CPU access karne ko milega. Suppose P1 has burst time 5 minutes and P2 has burst time 10 minutes. So P1 and as well as P2, if the time quantum is 2 minutes, P1 and P2 both will get the CPU for 2 minutes. Okay, so every process will get the CPU for a particular amount of time. So let's discuss this in detail with the help of an example. So this is the example, okay. These are four processes and each has various burst time and time quantum is given 5 minutes. So every process, RR means every process will get the CPU for 5 minutes. Agar uska burst time 21 hai, then also it will get the CPU for 5 seconds. And it can be 5 minutes or 5 seconds or 5 nanoseconds, okay. So this is not the issue that I am saying minutes or seconds. So if it is, its burst time is 21, it will get the CPU for 5, okay. So let's discuss this now. So in this example also, we have to calculate average wait time and average turnaround time, okay. So let's calculate this with the help, first draw this Gantt chart, okay. According to RR, every process will get the CPU for 5 minutes, okay. So let's draw this and they will get the CPU in the way they are standing in a ready queue, okay. So first turn is P1 ka burst time hai 21 and it will get the CPU for 5 minutes. So 0 to 5 P1 will get the CPU, okay. So abhi iska remaining time kitna bach gaya, 16. ठीक है, अब ये 21 नहीं है, 16 इसको अभी और एक्सेस करना है. सो P1 विल नाउ स्टैंड एट द बैक इन ओके, यहाँ पे P4 के पीछे आके खड़ा हो जाएगा P1. ठीक है, अब P2 की टर्न आई, P2 को भी 5 मिनट्स के लिए मिलेगा बट इसका बर्स्ट टाइम 3 मिनट्स ही है. सो इट डजेंट वॉन्ट 5 मिनट्स, इट लीव्स द CPU आफ्टर 3 मिनट्स. सो 5 + 3 = 8 एंड P2. सो P2 को अब P2 is not standing in a ready queue. Now P3 turns. Okay. So P3 will get the CPU for 5 minutes. 5 minutes ke liye har kisi process ko CPU milega. Okay. So P3 will get the CPU for 5 minutes. 8 plus 5 which is 13. Aur iska remaining kitna bach gaya? 1. It needs CPU for 1 minute all. Now. So now the turn P4. P4 will need the CPU only for 2 minutes. Okay. So 13 plus 2 is 15. P4 15 और ये भी अब वापस चला गया. P4 के पीछे कौन लगा हुआ था? P1 लगा हुआ था. नाउ P1 की टर्न आती है, P1 को फिर अगेन 5 मिनट्स के लिए मिलेगा. 15 + 5 = 20. ठीक है, यहाँ पे 20. अब कितना हो गया इसका, 16 - 5 कितना रिमेनिंग बचा अब इसका, 11. नाउ इट नीड्स द CPU फॉर 11 मिनट्स बट इसको मिलेगा 5-5 के स्लॉट में ही. ठीक है, 16 के बाद उसने 5 मिनट्स एक्सेस कर लिया तो अब उसको और कितनी देर चाहिए, 11. अगेन P2 भी नहीं है अब क्यू में, अब P3 क्यू में, P3 ओनली वांट्स फॉर 1 मिनट. तो P3 20 + 1 = 21. अब किसकी टर्न आती है, अब P1 ही रह गया सिर्फ. ऐसा नहीं होगा कि P1 को 21 + 11 हम ऐसे कर देंगे 32. नो, हमें क्या करना है, इसको 5-5 मिनट्स के स्लॉट्स में ही सीपीयू देना है बिकॉज वी आर यूजिंग आरआर एल्गोरिदम, राउंड रॉबिन एल्गोरिदम. सो अगेन 5 के स्लॉट में मिलेगा P1, 21 + 5 = 26. फिर वापस सीपीयू लीव करेगा, फिर वापस सीपीयू में आएगा, 5-5 के स्लॉट में ही मिलेगा उसको. ठीक है, 26 + 5 = 31. अगेन 21. ठीक है, अब यहाँ पर कितना रह गया था, अभी यहाँ पर रह गया था 6, जब उसको 5 मिल गया था, 11 - 5 = 6, फिर 6 के बाद उसको मिला 31, फिर उसके बाद 1 रह गया उसका. ठीक है, मैं 5-5 माइनस कर रही हूँ बिकॉज उसको 5 मिनट्स के लिए सीपीयू मिल रहा है. तो पहले 11 मिनट्स के लिए मिला 5 मिनट्स, तो 6 रिमेनिंग टाइम रह गया,
फिर 5 मिनट्स के लिए दोबारा मिला तो 1 मिनट रिमेनिंग रह गया. अब इसको 1 मिनट रिमेनिंग रह गया तो 31 + 1 दैट इज 32. सो इस तरह से हमने ब्रेक कर करके वी हैव टू यूज दिस. ओके, नाउ यू हैव टू कैलकुलेट द एवरेज वेट टाइम. ठीक है, तो एवरेज वेट टाइम हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? इंडिविजुअल वेट टाइम निकालेंगे हर प्रोसेस का एंड देन डिवाइड द नंबर ऑफ प्रोसेसेस, टोटल नंबर ऑफ प्रोसेस से डिवाइड कर देंगे हम. सो द फॉर्मूला फॉर वेट टाइम इज इक्वल्स टू टर्न अराउंड टाइम माइनस बर्स्ट टाइम. ओके, एंड टर्न अराउंड टाइम इज कंप्लीशन टाइम माइनस अराइवल टाइम. सिंस एवरी वन अराइव्स एट द सेम टाइम, सो वी विल कंसिडर अराइवल टाइम एज जीरो. ठीक है, सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल कैलकुलेट द टर्न अराउंड टाइम फॉर ऑल द प्रोसेसेस. ठीक है, सो हम अभी टर्न अराउंड टाइम कैलकुलेट करते हैं फॉर P1. ठीक है, P1 का टर्न अराउंड टाइम कितना होता है? कंप्लीशन टाइम माइनस अराइवल टाइम. अराइवल टाइम इज जीरो. ठीक है, वी आर कंसिडरिंग दैट ऑल आर कम एट द सेम टाइम और हम मानकर चल रहे हैं कि वो जीरो टाइम पे आ गए सब. सो कंप्लीशन टाइम फॉर P1 प्रोसेस, P1 ने कब कंप्लीट किया? यहाँ पर कंप्लीट किया. हमने क्या देखना है? बार के अंदर जहाँ भी P1 लिखा हुआ है, एंड में, सबसे एंड में उसका नंबर क्या है. ठीक है, P1 हर जगह दिख रहा है लेकिन सबसे एंड में P1 कहाँ दिख रहा है? यहाँ दिख रहा है. तो 32 मतलब उसने इतने इतने स्लॉट्स के बाद कितने टाइम बाद ख़त्म किए 32 के बाद. सो 32, अराइवल टाइम है 0 विच इज 32. और नाउ P2 कहाँ दिख रहा है आपको? यहाँ दिख रहा है. सो P2 का लास्ट में नंबर क्या है? 8. तो 8 माइनस 0 विच इज 8. नाउ P3 आपको कहाँ दिख रहा है? यहाँ पर. इसका कंप्लीशन टाइम कितना हुआ? 21. 21 माइनस 0 इज 21. नाउ इज P4. P4 आप कहाँ दिख रहा है? यहाँ पर. तो 15 माइनस 0 इज 15. सो दिस इज दी टर्न अराउंड टाइम. अब टर्न अराउंड टाइम तो कैलकुलेट हो गया, अब इसको कैसे एवरेज निकालेंगे? 32 प्लस 8 प्लस 21 प्लस 15 डिवाइडेड बाय 4. 32 प्लस 8 प्लस 21 प्लस 15 डिवाइडेड बाय 4, नंबर ऑफ प्रोसेसेस जो भी आंसर आता है, दिस इज द एवरेज टर्न अराउंड टाइम. ओके, नाउ वी विल कैलकुलेट द वेट टाइम. इंडिविजुअल वेट टाइम निकालेंगे और फिर सबको ऐड करके डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ प्रोसेसेस. ठीक है, सो वेट टाइम फॉर P1, टर्न अराउंड टाइम माइनस बर्स्ट टाइम, विच इज दट वट वट इज द टर्न अराउंड टाइम फॉर P1? 32. एंड वट इज द बर्स्ट टाइम? 21. ओके, नाउ P2 का टर्न अराउंड टाइम कितना है? सो P2 का कंप्लीशन टाइम कितना है? टर्न अराउंड टाइम माइनस बर्स्ट टाइम. ठीक है, तो टर्न अराउंड टाइम ऑफ P2 इज 8 माइनस बर्स्ट टाइम इज 3. 8 माइनस 3 इज 5. P3 का टर्न अराउंड टाइम इज 21 एंड एवरेज वेट टाइम इज बर्स्ट टाइम इज 6. नाउ द वेट टाइम फॉर P4. P4 का वेट टाइम इज टर्न अराउंड टाइम माइनस बर्स्ट टाइम. टर्न अराउंड टाइम फॉर P4 इज 15 एंड बर्स्ट टाइम इज 2 विच इज 13. सो नाउ वी हैव इंडिविजुअल वेट टाइम्स, सो कैलकुलेट करेंगे हम एवरेज वेट टाइम. तो 11 प्लस 5 प्लस 15 प्लस 13 डिवाइडेड बाय 4 इज द एवरेज वेट टाइम. सो दिस इज हाउ वी कैलकुलेट दिस एवरेज वेट टाइम एंड एवरेज टर्न अराउंड टाइम फॉर राउंड रॉबिन. ओके, सो राउंड रॉबिन में बेसिकली हमने क्या किया है? 5-5 के स्लॉट्स, अगर यहाँ पे टाइम क्वांटम 5 है तो हम 5-5 के स्लॉट्स में प्रोसेसेस को CPU देंगे. ठीक है, और अगर किसी का रिमेनिंग बच गया तो वो पीछे लाइन में लगेगा और जो भी उसका रिमेनिंग होगा फिर से उसको 5 स्लॉट के लिए मिलेगा. अगेन उसका जो रिमेनिंग होगा देन अगेन उसको 5-5 के स्लॉट्स में मिलेगा. इस तरह से हम इसको सॉल्व करते हैं क्वेश्चंस को. ओके, यू कैन सॉल्व मोर क्वेश्चंस एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो. प्लीज़ सब्सक्राइब एंड लाइक माई चैनल. थैंक यू सो मच गाइज़.